बिजनौर के झलरा गांव में बना रेलवे अंडरपास बारिश के चलते पूरी तरह पानी से भर गया है। करीब 10 फीट जलभराव होने से 1 दर्जन गांवों के किसानों और ग्रामीणों का रास्ता बंद हो गया है। पशुओं का चारा लाने और खेतों तक पहुंचने में लोगों को भारी परेशानी हो रही है। ग्रामीणों ने जल्द समाधान की मांग की है। रेलवे के सीनियर सेक्शन इंजीनियर सादिक ने कहा कि जल्द पानी निकाला जाएगा और अगली बारिश से पहले अंडरपास को टीन शेड से ढकने की योजना है।